हेलो मेरे प्यारे दोस्तों, ये जो पौधा आपको दिख रहा है ये है मैक्सिकन मिंट, जिसको हम अजवाइन के पौधे के नाम से जानते हैं। हालांकि भैया इसमें अजवाइन नहीं निकलने वाली। अगर आप वेट कर रहे हो पौधे को लगा करके कि अजवाइन किसी दिन निकलेगी, हम भैया तोड़ेंगे इसमें से, तो अजवाइन नहीं मिलने वाली। हाँ, इसका अरोमा इतना इतना जबरदस्त है, बिल्कुल मतलब आप देखिए। हाँ, एकदम इसका अरोमा बिल्कुल अजवाइन के जैसा लगता है, इसलिए अजवाइन प्लांट बोल देते हैं। अच्छा, इसका यूज ना अजवाइन के जैसा है बिल्कुल। अगर आपको कफ या कोल्ड वगैरह है तो आप काढ़े में इसको डाल करके पीजिए, बड़ा जबरदस्त फायदा है इसका। ठीक है, तो अपने घरों में गमले के अंदर इस प्लांट को लगा के रखो और इसका जो बेनिफिट है उसको जरूर उठाओ। थैंक यू वेरी मच।